आज जैसे सुबह सुबह करता हूँ तो मैं अपने दोस्त के साथ चल देता हूँ स्कूल की तरफ, क्योंकि स्कूल बहुत दिनों से मैं नहीं गया हूँ। अगर से इसी तरह नागा करता रहूंगा तो मेरा नाम भी कट सकता है। फिर यहाँ पर इतना भीड़ इसलिए है कि क्योंकि यहाँ पर एक भयंकर एक्सीडेंट हो गया है, जिसमें टोटो वाला भैया का तो पूरा आगू का चक्का ही टूट गया और साइड ही एक तरफ देखने से कुछ ऐसा लग रहा। साथ ही में मेरा जियो भाई भी एक टोटे वाले का बहुत ज्यादा मेहनत और उनके नुकसान का भरपाई करने के लिए बोलता है। ये सब देखने और दिखाने के बाद जैसे ही हम शादी से घर जा रहे होते तो मेरा गाड़ी रास्ता ही में धोखा दे देता। ये सब प्रॉब्लम सर्विसिंग न होने के कारण हो रहा था। सही मैं अपने गाड़ी का सर्विसिंग करा के आ रहा होता हूँ तो मेरा एक पार्सल आ जाता है, जिसमें मैंने मंगाया था वीडियो बनाने के लिए छोटा सा स्टैंड, जिसमें फुल ब्लॉक में बना सकूं।